गाइस, वेलकम बैक माय अनदर वीडियो। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पीछे मारुति 800 खड़ा है। तो बहुत दिन से खड़ा है, तो इसको मैं सोच रहा हूँ कि इसको ट्रायल किया जाए। तो इस बहुत घटिया है, मतलब रिपेयर भी नहीं हुआ है। यहाँ पर जो खड़ा है आप देख सकते हैं मारुति 800, तो बहुत सारा नॉइज़ भी है। तो अभी हम ड्राइव करेंगे तो आपको भी सुना देते हैं तो कैसा नॉइज आ रहा है। तो यहाँ पर स्प्रिंग ब्रेक का थोड़ा प्रॉब्लम है, तो आप अंदर से जो आपको फील करेंगे तो फर की आवाज़ आएगा, तो वो भी आपको सुना देंगे। तो चलिए, तो सबसे पहले इसको बोनट को ऑन करते हैं, खोल लेंगे इसको। इसके बाद बैटरी तो लगा नहीं हुआ है, चार्ज करके चार्ज किया है, चार्ज पे लगा है। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं देसी जुगाड़ करके इस गाड़ी को रनिंग कर रहे हैं। ठीक है, तो जब तक रिपेयर नहीं होगा हम इसी तरह ही चला लेंगे इस गाड़ी को, मारुति 800 को। इसका मॉडल इतना 1990 में शायद इसको लॉन्च किया गया, 95। इसके बीच में मेरे को इतना भी नहीं पता है। इसको हम बैटरी को पहले यहाँ पर फिक्स कर देते हैं, ट्रायल करते हैं स्टार्ट हो रहा कि नहीं। यहाँ पर भी देसी जुगाड़ करके लगाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं एक पिन यहाँ पर भी डालते हैं। मतलब इस मारुति 800 के अंदर कुछ जुगाड़ ही जुगाड़। तो इस तरह से मैं उल्टा लगा दिया बैटरी को, मैं सीधा कर लेता हूँ, इसलिए अंदर नहीं घुस रहा है। पॉजिटिव वाला साइड में बड़ा सा हॉल है, तो नेगेटिव से छोटा सा हॉल है। तो यहाँ पर भी टाइट हो चुका है, इसको अच्छी तरह से फिट नहीं हुआ है, बस अभी फिट हो गया। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका बड़ा हॉल है, बड़ा है। ये हमारा कंप्लीट हो गया है। तो करते हैं बंद। अभी चलो ट्राई करते हैं यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है कि डाउन कर लेते हैं। लगा हुआ है, तो इसको पहले हम न्यूट्रल पोजीशन में लेके आते हैं। ये हमारा न्यूट्रल हो गया, और यहाँ पर चाबी को घुमाते हैं। देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर लाइट भी आ गया है। तो यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रिंग रेक की जो प्रॉब्लम है ये है फॉल्स, मतलब आधे फॉल्स घूम रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं इतना घूम रहा है, तो फिर भी इसको चला रहे हैं। हम इतना देर बात नहीं करेंगे, जो काम पे ही ध्यान देना है अभी। तो चौक पहले बहुत दिन से गाड़ी खड़ा है, चौक में ही स्टार्ट करेंगे इसको, स्टार्ट हो रहा कि नहीं। केर की आवाज आ रहा है। फाइनली स्टार्ट हो गया दोबारा में। तेल नहीं लगा, तो इसको चौक में स्टार्ट
चलिए इसको ड्राइव टेस्ट किया जाए। तो ठीक है, मेरा छोटे भाई को बुलाता हूँ यहाँ पर बैठेगा। पिघला गया इसमें डाल दिया, तो अभी रेडी है। अभी चल चुका है भाई 1 गियर में। यहाँ पर कोई गाड़ी नहीं आ रहा है, इसको ध्यान रखना पड़ता है। तो हम 2-3 पे चलाएंगे तो खड़खड़ आवाज की नहीं आएगा। 4 नंबर पे जब चलाते हैं तब आवाज की आ रहे हैं खड़खड़ की। बहुत सारा घटिया बात यह है कि मतलब माइलेज भी नहीं दे रहा है इतना अच्छा, मतलब बहुत घटिया ही, मैं बता भी नहीं सकता। मतलब 1 लीटर में बहुत ज़्यादा पीता है, 5 किलोमीटर भी नहीं जाता है। इसलिए इस गाड़ी को मैं खड़ा कर देता हूँ, चलाने का लायक भी नहीं है। तो इसको रिपेयर करेंगे। इसको हमने सोचा है कुछ अलग टाइप का बनाने के लिए इसको खरीदा था। हम सोच रहे हैं कि इसको लैम्बो हम बनाएंगे, ऐसे सोच रहे हैं। तो क्या होता है आगे वीडियो तो आएगा ही। इसका हॉर्न भी नहीं काम नहीं कर रहा है। रास्ता फ्री नहीं है, इसलिए 4 नंबर पे डाला नहीं हूँ, अभी 2 नंबर पे ही चल रहा है। क्योंकि हमारे पास 1 लीटर भी नहीं है तेल, हम देसी जुगाड़ करके चलाते हैं। तो अभी यहाँ पे ही हम घुमाएंगे गाड़ी को, ज़्यादा नहीं लेंगे दूर। कोई भी गाड़ी नहीं आ रहा है पीछे से। तो गाइस आपको सुना देता हूँ एक बार, 4 नंबर पे ही लगाएंगे हम। अभी 3 नंबर पे डाल गया गैस। रास्ता फ्री नहीं है। तो अभी यहाँ पर 4 नंबर पे चल रहा है, देख सकते हैं। यहाँ पर आवाज़ खोल के आ रहा है। देख सकते हैं गैस, आपको सुनाई दे रहा होगा कि नहीं? मेरे को सुनाई दे रहा बहुत। देख सकते हैं अभी स्लो कर लिया गाड़ी, खड़खड़ की आवाज़ कर रहा है।
गाइस यहाँ पर पहुँच गया है हमारा घर। तो यहाँ पर हम इसको गाड़ी को घुमाएंगे। गाइस गाड़ी बंद हो गया यार। बंद होने का रीजन यहाँ पर चक्कर चला गया हमारा। तो फिर से दोबारा स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट हो जा सिंसिन। स्टार्ट हो गया भाई। यहाँ पर इसको नहाएंगे थोड़ा हम। भाई इसको बोनट खोलते हैं। इसको तेल कितना पिया है, देसी जुगाड़ तो लगाया था, कितना पिया है कितना नहीं देख सकते हैं भाई। यहाँ पर तेल है हमारा देसी जुगाड़। तो इसका बोतल में फूल था, इसका करीब आधा तो पी लिया होगा। इतना तक था यार, आधा हो गया। बहुत ज़्यादा पीता है ये। 5 किलोमीटर भी नहीं गया है, बहुत ज़्यादा पीता है भाई। इसलिए मैं गाड़ी को खड़ा करके रखता हूँ। ये नॉइज कैसे आ रहा है वीडियो पे आप लोगों ने, इसको दिखाने के लिए मैंने वीडियो बनाने का रीज़न ऐसा आ रहा है। इसको हम कब ठीक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसका भी वीडियो आपको ज़रूर मिलेगा। क्योंकि हमारा चैनल को अभी जो सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी ऑन कीजिए, ताकि सबसे पहले हम वीडियो को अपलोड करेंगे ना, आप लोगों को मिल जाएगा। तो इतना ही हमारा वीडियो बनाने का रीज़न था। तो हम मिलेंगे और दूसरा ब्लॉग में। तो अभी इसको यहाँ पर ही ख़त्म कर देते हैं।